है क्रिएटिव पीपल, आई एम शुभ्रांशु और मैं आप लोगों को एनीवन कैन बी क्रिएटिव के एक और कमाल लाजवाब एपिसोड में स्वागत करता हूँ। मैं आप लोगों के लिए आज रूबिक्स क्यूब के साथ रिलेटेड एक कमाल की वीडियो लेकर आया हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि वो क्या है। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाऊंगा कि 3x3 रूबिक्स क्यूब को कैसे 5 सेकेंड के अंदर ही अंदर आप लोग सॉल्व कर सकेंगे। तो पहले देखते हैं कुछ बेसिक नोटेशंस। बेसिक नोटेशंस में हम राइट लेयर को R से शो करते हैं, लेफ्ट लेयर L, मिडिल लेयर को M से, अपर लेयर को U से, सेंटर लेयर को C से, डाउन लेयर को D से, फ्रंट लेयर F, ई लेयर को E और बैक लेयर को B। तो आइए समझते हैं। ये जो मैं राइट हैंड से ऑपरेट कर रहा हूँ ये राइट लेयर है, जो मैं लेफ्ट हैंड से ऑपरेट कर रहा हूँ वो लेफ्ट लेयर, और राइट और लेफ्ट के बीच में है मिडिल लेयर, ये वाला मिडिल लेयर। सिमिलरली इसे कहते हैं अपर लेयर, इसे कहते हैं डाउन लेयर, और अपर और डाउन के बीच में इसे कहते हैं सेंटर लेयर। इसे कहते हैं फ्रंट लेयर विच मैं अपने फ्रंट से ऑपरेट कर रहा हूँ वो है फ्रंट लेयर। जस्ट उसके बैक में है बैक लेयर, और फ्रंट और बैक के अंदर है ई लेयर, दिस इज ई लेयर। तो पहले एक डेमो से शुरुआत करते हैं। तो जैसे कि आप सब लोग देख सकते हैं ये एक अनसॉल्व रूबिक्स क्यूब है। तो अभी मैं इसे 5 सेकेंड्स के अंदर सॉल्व करके दिखाऊंगा। 1 2 3 शुरू। हो गया। तो ऐसे में इस 3x3 रूबिक्स क्यूब को 5 सेकेंड्स के अंदर सॉल्व कर दिया। तो आइए देखते हैं कि आप लोग इसे कैसे करेंगे। तो ये प्रोसेस बहुत ही सिंपल है। इस प्रोसेस के साथ हेल्प से आप अपने फ्रेंड्स के साथ सामने शो ऑफ कर सकते हैं। हाँ, आपने सही सुना, ये प्रोसेस सिर्फ एक शो ऑफ के लिए है। ये असली क्यूब के साथ नहीं होगा। अगर आपको क्यूब सॉल्व करना है तो आप यहाँ पर आई ऑप्शन पर क्लिक करना और गो इन डिस्क्रिप्शन। आई हैव गिवन द लिंक ऑफ दैट वीडियो इन द डिस्क्रिप्शन एंड चेक इट आउट। आफ्टर सीइंग दैट वीडियो यू विल बी एबल टू फिगर आउट हाउ टू सॉल्व द 3x3 रूबिक्स क्यूब। तो आइए मुद्दे पर बात करते हैं। इस ट्रिक को करने के लिए हमें एक 3x3 रूबिक्स क्यूब चाहिए। ऐसे सॉल्व हो गया था, ऐसे सॉल्व वाला, ठीक है। अभी इस 3x3 रूबिक्स क्यूब को लेकर आप लोगों को एक एल्गो करना है जो यहाँ पर दिखाई देगा। वो एल्गो क्या है? R U R prime U prime, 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 R U R prime U prime। इस एल्गो को लगाने पर क्या होगा कि आपका क्यूब एक बार अनसॉल्व होगा और फिर से सॉल्व हो जाएगा। ऐसा होता है इसलिए कि एक एल्गोरिदम एक साइकिल को रिप्रेजेंट करता है। तो अगर आप लोग इसे सही से करते हैं तो आप लोग इसी एल्गो के साथ ये क्यूब सॉल्व कर सकते हैं। तो पहले आप लोगों को ये R और U प्राइम वाला एल्गो 3 बार एक क्यूब के ऊपर लगाना है। कैसे? देखिए, मैंने इस क्यूब को
ऐसे पोजीशन में पकड़ा है। अब मैं क्या करूंगा, आर को ऊपर, यू को आगे, आर को नीचे और यू को पीछे कर दूंगा। फिर से एक बार, आर को ऊपर, यू को आगे, आर को नीचे, यू को पीछे, आर को ऊपर, यू को आगे, आर को नीचे, यू को पीछे। ऐसे ही मैंने 3 बार इस एल्गोरिथम को लगाया और आप लोग देख सकते हैं कि ये क्यूब कुछ ऐसा दिख रहा है। नाउ अगर मैं इसे और 3 बार लगाऊंगा, ऐसे ही पोजीशन पे पकड़े हुए, तो ये फिर से सॉल्व हो जाएगा। कैसे? देखिए, आर को ऊपर, यू को आगे, आर को नीचे, यू को पीछे, आर को ऊपर, यू को आगे, आर को नीचे, यू को पीछे, आर को ऊपर, यू को आगे, आर को नीचे, यू को पीछे, एंड ऐसे ये फिर से सॉल्व हो गया है। तो क्या करना है फिर से देखिए, पहले 3 बार आर यू आर प्राइम यू प्राइम की एल्गोरिथम को लगाना है। पहले 3 बार ऐसे, आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम, 3 बार लगा दिया। फिर से ये 3 बार लगाना है और क्यूब सॉल्व हो जाएगा। आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम, एंड ऐसे ये सॉल्व हो जाएगा। इस टेक्निक को आप अपने फ्रेंड्स के साथ सामने कर सकते हैं, शो ऑफ करने के लिए कि देख, मैं एक यूबिक क्यूब को 5 सेकंड के अंदर ही सॉल्व कर सकता हूँ। आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो। अगर आप लोगों को अच्छा लगा है तो लाइक मारो, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब मारो, और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो। और एक रूबिक्स क्यूब को सॉल्व करने का वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पर लिंक से उस वीडियो को देखिए और एक रूबिक्स क्यूब को असल में कैसे सॉल्व करते हैं वो सीखिए। मुलाकात होगी आप लोगों के साथ ऐसे ही एक और शानदार कमाल के एपिसोड में। तब तक के लिए गुड बाय।